उसके बाद में मैंने सोचा आगे करना क्या है कुछ दिखाई तो दे नहीं रहा था अम्मी अब्बा को भी नहीं पता था कि बाबा इसको करना क्या है आगे कोई बताने वाला भी नहीं था इसलिए जितना कुछ मुझे पता है तभी कंप्यूटर का थोड़ा ज्यादा चल रहा था कि बाबा कंप्यूटर पढ़ाई लिखाई करोगे तो आगे चल के एक अच्छा भविष्य है अच्छा करियर हो सकता है आगे चल के तो फिर कंप्यूटर का पढ़ाई कौन करेगा कहाँ पे मतलब मिलेगा एडमिशन ये सारा कुछ कहाँ पे होगा पता नहीं था तो ग्यारहवीं बारहवीं को एडमिशन लू तो फिर मैंने एस कॉलेज में एडमिशन लिया एस कॉलेज जो है पंडरपुर को एक दो महीना किया वहां पे मतलब कॉलेज तो दो महीने में कुछ नहीं हो रहा था ऐसे ही चल रहा था वही आ, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब पढ़ाई कर रहा था वो पर मुझे कहीं ना कहीं पे अंदर से ऐसा लग रहा था कि बाबा ये पढ़ाई जनरल पढ़ाई है दो साल ऐसे ही चला जाएगा वापस से आगे करना क्या है पता नहीं फिर भी तो दसवीं के बाद कहीं पे दिमाग में ऐसा भी था कि कंप्यूटर की पढ़ाई करना है अपने को तो फिर क्या करू पढ़ाई करना तो है पर क्या करूँ कहीं पे कोर्स लगा पेटी का या क्या करूं क्या उसमें? तो फिर थोड़ा आ, सर टीचर से बात करने के बाद पता चला कि कंप्यूटर इंजीनियरिंग का भी एक कोर्स होता है जहाँ पे दसवीं के बाद में डिप्लोमा की पढ़ाई पढ़ाई जाती है तो फिर डिप्लोमा के लिए कहाँ पे जाऊँ यहाँ पे मेरज में तो तभी फिर ऐसा हुआ था कि अब तारीख भी निकल चुके थे सब फॉर्म भरने के सारा कुछ तो फिर मैंने डिप्लोमा के लिए एडमिशन लिया मुंबई में क्योंकि वहां पे क्यों लिया यहाँ पे एक 2008 में इलेक्शन के लिए एक यात्रा ताजगाव कर करती होय मी आपलाच प्रतीक सूर्यकांत कुकडे आपल्या सर्वांना माहीत आहे की मी येणाऱ्या सांगली मिरज आणि कुपवाड शहर महानगरपालिका सार्वत्रिक निवडणूक दोन हजार पंचवीस सव्वीससाठी वॉर्ड नंबर मधून इच्छुक आणि उमेदवारी अर्ज सादर करणार आहे तरी मी सध्या करत असलेला प्रचार आणि पूर्ण पाच वर्ष करणार असल्याचा का असल्याच्या कार्याचा भाग म्हणून वचननामा व योजनांची फाईल देत आहे त्याचा उपयोग तुम्ही निवडणुकीनंतर पुढील पाच वर्ष करू शकता ज्यांच्याकडे फाईल असेल त्यास त्यांच्या सर्व अडचणींची विशेष काळजी व प्रत्येक शासकीय योजना त्यांच्यापर्यंत पोहोचवण्याची विशेष काळजी घेतली जाईल आपण ऑफिसमध्ये येऊन आपली फाईल घेऊ शकता